अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं डॉक्टर कमर शमीम आज आपके सामने फिर एक नई प्रोडक्ट के साथ हाजिर हूँ और इस प्रोडक्ट का नाम है क्यू रानीखेत। ये रानीखेत के हवाले से है और जो कि पोल्ट्री के हजरात जो कि बैकयार्ड पोल्ट्री अपने घरों में करते हैं और जो कि शौकिया अंदाज में अपनी घर में थोड़ी बहुत मुर्गियाँ पालते हैं अंडों के लिए, उस हवाले से ये प्रोडक्ट बहुत एक जामिया प्रोडक्ट है। और ये डिज़ीज़ बहुत ज़्यादा तंग करती है, ख़ास तौर पे विंटर सीज़न में। और इस डिज़ीज़ का जो दौरानिया होता है, जो इसका पीक टाइम होता है, जो फेवरेबल जो हम कह सकते हैं मौसम्स होते हैं या मंथ्स होते हैं, वो इसके जो हैं फेवरेबल मंथ जो है नवंबर से मार्च तक होते हैं। वैसे तो ये 12 महीने में कभी भी नुमाया हो सकती है, मगर इन दिनों में बहुत ज़्यादा हमलावर होती है ये डिज़ीज़, जिसकी वजह से अमवात बहुत ज़्यादा होती हैं। 80 to 90% इसमें अमवात रिकॉर्ड की गई है, अब तक देखी गई हैं, और इससे ज़्यादा भी। अगर इस डिज़ीज़ का, रानीखेत का यानी न्यूकैसल डिज़ीज़ का, अगर बर वक्त इलाज नहीं किया गया, बर वक्त डायग्नोस नहीं किया गया आपने, तो सबसे ज़्यादा मोर्टेलिटी होती है और ये डिज़ीज़ जो है एक से दूसरे में फैलती है और बहुत तेज़ी के साथ फैलती है। और ये समझ लें कि हफ्ते 10 दिन में पूरा पूरा फ्लॉक जो है वो ख़त्म हो जाता है। और लिहाजा मैं फिर एक अपनी जो प्रूविंग मेरी मेडिसन्स में से एक मेरी ये भी प्रूविंग मेडिसन है, इसकी भी बहुत अच्छे नताइज हासिल हुए हैं और ये फार्मर्स मुझसे लेके जाते हैं और बहुत अच्छा फीडबैक मुझे मिला है। और इसके अलावा बैकयार्ड जो पोल्ट्रीज़ में जो हजरात इंटरेस्टेड हैं, जिसमें फैंसी मुर्गियाँ ख़ास तौर पे, वो लोग भी इस्तेमाल करते रहे हैं, उनको भी बहुत अच्छे नताइज मिले हैं, बहुत अच्छे रिज़ल्ट्स मिले हैं। ये भी नहीं है कि वो एक बहुत बड़े लॉस से भी बचे हैं। तो मार्केट में और भी लोगों की प्रोडक्ट है। ये बात अपनी प्रोडक्ट के हवाले से ये कह सकता हूँ कि ये एक इसका जो फार्मूलेशन है, ये बड़ी जामिया फार्मूलेशन है। और जैसी आप बर्ड में सुस्ती या एबनॉर्मलिटी अगर देखेंगे, जो इसके हेल्थ एंड साइन सिम्टम्स होते हैं, अगर ये बिल्कुल एबनॉर्मल टाइप के आ रहे हैं जो कि एक हेल्दी बर्ड में होते हैं, और वो हेल्दी बर्ड के अलावा अब वो बिल्कुल एबनॉर्मल शो हो रहे हैं, तो इसमें सबसे पहले मुर्गी थोड़ा खाना पीना छोड़ देती है, सुस्त हो जाती है, और सुस्त होने के बाद एक जगह खड़ी रहती है। और सबसे इसमें जो मेन और इम्पॉर्टेंट जो सिम्टम है वो है ग्रीन मोशन। ये ग्रीन मोशन करना शुरू कर देती है, उसके साथ साथ वाइट और लेसदार चूना टाइप का भी होता है मोशन। तो यही इसका बेसिक सिम्टम है और आपको यही से पिक कर लेना चाहिए और यही से डायग्नोज कर लेना चाहिए कि इसको रानीखेत हो गई है। तो आप इसको अगर आप इस्तेमाल करें, ये लिक्विड फॉर्म में है और प्योरली होम्योपैथिक मेडिसिन है और इसके 100% नताइज हैं, 100% गारंटेड प्रूविंग मेडिसिन है। इसको हम कह सकते हैं कि 100% इसके रिजल्ट्स आते हैं। इसका जो देने का तरीक़ाकार है वो ये है कि 1 लीटर में 2 ml जाती है। ये मेरा जो फार्मूलेशन है, जो मेरा फार्मूला है, ये बहुत ज़्यादा कॉन्सेंट्रेट है, यानी कि बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। और जो मार्केट में दूसरी मेडिसिन्स हैं वो 3 ml से लेकर 5 ml तक 1 लीटर में देते हैं। अब कॉस्ट वाइज आप इस तरह से खुद भी निकाल सकते हैं कि कॉस्ट वाइज में कौन सी चीज़ इकोनॉमिकल पड़ रही है। और ये 5 से 7 दिन में इसका रिजल्ट आ जाता है और आपका बर्ड जो है ना क्योर हो जाता है। अच्छा, इसमें एक चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि मेरी अपनी प्रैक्टिस में रही है और मैंने भी इसको बहुत ऑब्जर्व किया है। फर्स्ट करें कि अगर आपके पास 50-60 मुर्गियाँ हैं या 50-60 आपके पास जो बर्ड हैं, अगर उनमें क्या कहते हैं रानीखेत आ गई है, तो उसमें ऐसा होता है कि आप मेडिसिन तो इस्तेमाल करा रहे हैं, मगर ये है कि आहिस्ता आहिस्ता वो बर्ड भी सही हो रहे हैं जिनको रानीखेत आ गई थी, मगर जो बर्ड थे वो भी ये सही हो गए और वो भी अफेक्टेड होना शुरू हो गए। तो आप थोड़ा सा, आपका जो कॉन्फिडेंस है वो यहाँ पे जो है शेक हो सकता है।
आप बिल्कुल भी वरी ना हो, आप बिल्कुल मेडिसिन को जारी रखें। ये कम से कम 10 दिन के अंदर अंदर भरपूर रिजल्ट दे देंगे, तमाम बर्ड आपके क्योर हो जाएंगे। तो लिहाजा और मैं अभी आपको एक अपनी डेमोन्स्ट्रेशन भी दिखा दूंगा। इसके अंदर जो साइन एंड सिम्टम्स जो आते हैं वो बेसिकली जो है, इसमें लकवा आता है, गर्दन टेढ़ी हो जाती है, फूल जाती है पूरी, इसमें स्टिफनेस भी आती है, स्टिफ हो जाती है नेक। इसमें मेरे पास मेरे अपने हाराई कार वर्बे में आ गई थी, तो उसको मैंने एक ही डोज में सही किया था। यही मेरी मेडिसिन थी, सुई को मैंने दिया था, 1 डोज में अल्लाह के हुक्म से और अल्लाह के करम से वो क्योर हो गया था। बट मगर ये कि 2-3 दिन मैंने और उसको एहतियातन चला दी थी, और ये बहुत ज़रूरी होता है। अगर आपका फर्स्ट डोज में अगर बर्ड रिकवर हो रहा है तो आपको कम से कम 3 दिन दे देनी चाहिए उसको। और देखें, ये जो डिज़ीज़ है ये बीमारी से बचाती भी है और बीमारी आने के बाद उसको क्योर भी करती है। पोल्ट्री के अंदर आपके पास रारीखेत के हवाले से वैक्सीन्स होती हैं जो कि सिर्फ़ और सिर्फ आप पहले इस्तेमाल करा सकते हैं, बाद में नहीं करा सकते। बाद में वैक्सीन कभी नहीं कराई जाती जब डिजीज़ आ जाती है। मगर ये जो होम्योपैथिक मेडिसिन है, ये आपको एडवांटेज आपके पास इतना ज़बरदस्त है कि आप इसको पहले भी दे सकते हैं प्रिवेंटिव, ताकि बीमारी का हमला ना हो। बीमारी अगर हमला आवर होती भी है तो नुकसानात नहीं होते और आपको नुकसान से बचाती है। अगर खुदा न खास्ता आपके पास डिज़ीज़ आ भी जाती है तो आप इसको एज अ क्यूरेबल, एज अ ट्रीटमेंट दे सकते हैं। और 100% नतीजे इस मेडिसिन के आते हैं। ये मेरी मेडिसिन जो है ये 3 पैक में अवेलेबल है। 500 का एक पैक है ये, और ये 120 ml का है, और ये 30 ml का है। इसी तरह से जिस तरह से कुछ लोग ज़रा ज़्यादा क्वांटिटी में पालते हैं, फिर थोड़े से काम, कुछ अपने बस 2-4 ही मुर्गियाँ रखते हैं, तो उस हवाले से ये थोड़ा सा बनाया गया है, इस तरह से पैकिंग की गई है कि सब लोग आसानी से इस्तेमाल कर लें ये। और ये कितनी इम्पॉर्टेंट मेडिसिन है पोल्ट्री के हवाले से, बर्ड्स के हवाले से, उसमें दी जाती है। ये अच्छे नताइज मिलते हैं इसमें। जहाँ ग्रीन मोशन आपको नज़र आए, जहाँ ग्रीन मोशन का अंसर नज़र आए, आप इस मेडिसिन को इस्तेमाल कीजिए, इंशाअल्लाह ताला आपको बेहतर नताइज मिलेंगे। और ये भी मेरी प्रूविंग मेडिसिन में से एक मेडिसिन है, और एक अरसे दराज से मैं इसको इस्तेमाल कर रहा हूँ, तो करवा रहा हूँ अपने दोस्त अहबाब और भी लोगों में, और अच्छे नताइज हैं इसके, और काफ़ी डिमांड आती है मेरे पास इसकी। और मैं अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ कि ये एक बड़ी जामिया प्रोडक्ट है, और आप लोग जब इस्तेमाल करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला आपको भी इसके नताइज मिलेंगे। एक छोटी सी डेमोन्स्ट्रेशन है, वो पिक्स की शक्ल में है, तो वो मैं आपको दिखाऊंगा। ग्रीन मोशंस जो हैं वो किस तरह से होते हैं, इनके कैसे आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं। बर्ड के परों में भी लगी हुई होती है, और वो बर्ड जो है चलना फिरना, उसकी जो मतलब एक्टिविटी, जो रेगुलर एक्टिविटी से वो बिल्कुल डिफरेंट हो जाता है, और बहुत ही नाकात उसकी एक्टिविटी में आ जाती है। नाकात कह लें आप, कमज़ोरी कह लें, डलनेस कह लें आप, ये सब चीज़ें जो है उसकी बहुत ही ज़्यादा कमज़ोरी और उसकी जो है एबनॉर्मलिटी में आती हुई है। तो लिहाजा ये है कि आपके लिए ये बड़ी जानिया प्रोडक्ट है, और उसको आप इस्तेमाल करें। और आपको स्क्रीन पे भी अभी नज़र आ गई ये तमाम चीज़ें, किस तरह से इसको आप देख सकते हैं और क्या इसके साइन एंड सिम्टम्स हो सकते हैं। बहुत इजी है, इसको थोड़ा सा ऑब्ज़र्व करने की देर है। मतलब ऑब्ज़र्व आप कर सकते हैं, इसको ऑब्ज़र्व करेंगे आप, बस ऑब्ज़र्वेशन में रखें अपने बर्ड को। आप अगर रोज़ उसके सामने आते हैं और उसको जज करते हैं अपने बर्ड को, तो उसमें तो बहुत आसानी से आप इसको जज कर सकते हैं। तो लिहाजा आपसे फिर मुलाकात होगी इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।